हाय फ्रेंड्स वेलकम टू श्रेयांसी कलेक्शन। आज मुझे आपण मानी गोटे बहुत ही बढ़िया जिनस नहीं आसी। जदि आपण छुआर बार बार ठंडा हो सब सर्दी काश लगिक रोचे जेहेतु एवं वर्षा दिन आसीगला तो यह सब जिनस आमर माने कॉमन कोल्ड है इन्फेक्शन है यह सब जिनस बहुत बढ़ी जाए छुआ मान भितर। जदि आपण ताकू कंट्रोल करने चाहते आपण आपणकर रेगुलर लाइफ रे पिला यही सब जिनस खाइबा दिंतु। आज मुझे 3टा उपाय आपको बतेबी आपण जोटा भी आपण छुआ को दे पारे कंटिन्यूसली देवा द्वारा देखिए से इन्फेक्शन बहुत कम होता है, जर ठंडा काशर समस्या बहुत कम होता है। जदि भी से काश कि ठंडा हो जाए भी आप सब जिन दे पारे बहुत ही बढ़िया काम देता है। तो प्रथम उपाय में आपको करके देखी बहुत ही सिंपल। आप खंडे अदा नियंतु, अदा को भल भाव में कोरी दियंतु प्रथमे। तो ये देखो मुझे अदा को कोरी नहीं आप बेसी कोरिया दरकार नहीं, अल्प टिके कारण पिला माने अदा रस बेसी पी पारे। आईटा आप वर्षकर ऊपर को छुआ को दे पारे किसी असुविधा नहीं। आदि बहुत छोट छुआ अच्छी मैंने पूरा वर्षकर छुआ अच्छी ताले आप गोटे ड्रप रु अधिक देवेनि। ये देखो मात्र एतिकी रस नियंतु। जदि आपण पिला 2 ରୁ 3 वर्ष अच्छी ताले आप हाफ स्पून नहीं पारे रस को। आठ देखो पूरा हाफ स्पून रस ही ये बाहरी बेसी रस मु बाहर करनी कारण पिला अदा रस बेसी पी पारंतिनी। तापर आम ए देवा गुड़ गुड़ आपड़ टे भल क्वालिटीर गुड़ देवे जहाँद्वारा कि यहाँ बहुत बढ़िया काम दब। जेहेतु आम अदा रस नौचे तो आपड़ टे अधिक गुड़ भी दे पारे। आउ महू देवेनि। गुड़टा एत बढ़िया काम करता है जदि पिलांकर काश हो बहुत ही कफर समस्या अच्छी आप बेसी ना 2 दिन पियाकि देखूँ देखिए से पूरा काश पलैब पूरा ठीक हो। आउ जिते बड़े मोर भी माने पिला को एमती हुए काशर समस्या मुझे यही जिनसा बेसी प्रिफर करे। हाँ यहाँ सत टे पीवा को से नाराज हो पारती कारण यहाँ टे राग लगे तो टे आप अल्प अल्प करके पियाई पारे। अधा अधा करके आप 2 थर पियाई पारे, सकाଳେ अधा संध्यारे अधा एमती करके अल्प अल्प करके बनईकी दे पारे। तो ये अधिक गुड़ पकड़ा द्वारा से कौन होता है ना मीठा लगी था तो से खाई नि बेसी ना एतिकी हाफ स्पून एतिकी पियाई दिंतु। देखिए से जहाँ भी माने काश समस्या था कफ समस्या था बहुत तुरंत आराम लगी था ठीक होगा लगी था। तो यहाँ हूँ गोटे प्रथम उपाय मुझे देखिली। सेकेंड उपाय आप गोटे जिन करेंगे। सेकेंड उपाय मुझे देखी आप नहीं जातु पिंपली। पिंपली आपको आराम से सब ग्रोसरी सॉप मिल जाए, ऑनलाइन भी आपको मिल जाए। पिंपलीटा मुझे गुंड कर नहीं एमती गोटे गोटे आसते टिके तावारे मु हल्का गरम करके तो गुंड कर नहीं। तो पिंपली को आप अधा चामच नहीं जातु, बेसी नेबेनि कारण पिंपली भी बहुत राग होता है आउ माने बहुत माने पिला माने पी पारंदिनी। जदि आपणकर छुआ 1 वर्षर अच्छी मु कहबी ए जो पिंपलटा को आपण बस हाथ रे नहीं कि गोटे ड्रॉप चटई चटई दियंतु दिने छड़ा दिने सबुदिन चटेबेनि कारण पिंपली हमर बहुत गरम होता है आउ नले पेट गरम होबार चांसेस रहइबो। जदि सब बेले आपणक पिला को सर्दी काश लागि रहउची आपण दिने छड़ा दिने ए पिंपली को देई परिबे। पिंपली सहित आमे देबा टिके नाकु महू। महूटा मेन कथा भल क्वालिटी रहा दरकार। महू भल क्वालिटी हेले एटा बहुत बढ़िया काम करता है। तो बेसी नहीं आप पूरा चुटकी टिके नहीं जातु पिंपली आउ एमती महूरे गोले दिंतु। टिके अधिक मुहरे गोली देले से माने जना भी पड़ी न थाए रागटा। तो जेहेतु ये पिंपली भी आमर बहुत थाए गरम आउ महूटा भी गरम थाए तो आपड़ एमती हाथ में एमती नहीं कि से पार्टी चटई पारे। आप 3 वर्षर छुआ पर्यंत एमती चटातु। 3 वर्षर जदि माने अधिक अच्छी ताहले आपण एमती हाफ स्पून रु भी एटा कम अच्छी। एटा तो हाफ स्पून कहनी, हाफ स्पून रु भी एटा कम अच्छी। एतिकी बेसी नहीं एतिकी दिने छड़ा दिने से चटातु देखिए से ठंडार समस्या बहुत कमी जाए। आउ एटा एबे मु रेगुलरली यूज करुच्ची दिने छड़ा दिने तो बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलची मते। तो पिंपलीटा बहुत गरम होता है, सर्दी काश इन्फेक्शन को जमा भी आसवाक दे न थाए बॉडी को। थर्ड उपायटा मुझे आपको बस कहीदे करके तो देखई पारिनी कारण एत सब जिन पुणी खाइब किए। आउ देखो मुझे नहीं मात्र 3टी गोलमरीच तापर आपण नेबे 3टी लवंग। तो बस एतिकी जिनस को नहीं जातु आपण आपको आपण गरम तावर पूरा सेकीदेवे, पूरा पोड़िला पर्यंत पूरा सेकीदेवे। तापर आपण हेमदस्तारे आपको पकेकी गुंड करनेबे महूरे तापर भल भाव में गोले नेबे से गुंड को तापर आपण पिला को खाया दे पारिबे। एटा बेसिकली बेसी जो आमर थाए कफ काश बार बार खासु थाए जो पिला से मानो पेंटा बहुत भल काम करता है। तो एठी म आपनको 3टा जिनस करके देखैछि। 3टा जिनस रु एटा आमर भल काम देई थाए काश पई जोटा कि माने ठंडा हेई साला पर जो काशटा हुए कफटा रहे पिलांगर सेटा ऊपर एटा बहुत बढ़िया काम
काम देते ए रेमेडीटा आपन ट्राई कर परिबे आ एठी जो मु आपन को देखैली अदा रस आ गुड़र माने जिनसडा सेटा आपन जदि आपण पिला को माने देखुचंदी ठंडा हेई आसुची कासबार समस्या हेई आसुची सेते बेले आपण एटा खुआवा स्टार्ट कर दिंतु आपड़ ये रेगुलर बेसिक दिन छड़ा दिन खुआई पारे पिला जमा भी काश थंडा ज्वर कौन जिन हम ना आई जो जिनसा मुझे देखली यहीटा आप रेगुलर दे पारे सप्ताह को 2 थर दिंतु कि सप्ताह को 3 थर दिंतु मुझे आपड़ा सप्ताह को 3 थर दिंतु जदि आप पिलार बॉडी थंडा रोचे बेसी समय सब सर्दी काश लगिक रोचे आपड़ा दे पारे आउ दिन छड़ा दिन दे पारे यहीटा नॉर्मल सर्दी काश न होगापी आम रेगुलर बेसिक खुआई दो जो छुआर बेसी श्वासर समस्या रोचे गोटे गोटे छुआ था बहुत माने से श्वास पेले कफ बहुत हुए थंडा लगिक रहे से पिंपली जिनसा खुआतु देखिए से बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिल आईटा पर्सनाली मत भी बहुत भल रिजल्ट देती तेणुक मुझे 3टा जिन आपको सेयार कली तो यही वर्षा दिन आप 3टा जिनस को यूज करूँ देखिए आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिल ताले निहाती भाव यही वर्षा दिन ये सब जिनस को आप शिशु को ऊपर ट्राए करूँ देखिए बहुत ही बढ़िया जिनस सब जगह नेचुरल जिनस ए कौन प्रकार साइड इफेक्ट आमर हो न था केमती लगे भिडियोटी निहाती भाव जनइबे जदि भिडियोटी भल लगे भिडियो गोटे लाइक करेंगे शेयर करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करने और साइड जो बेल आइकन आसी ऑल नोटिफिकेशन को ही प्रेस करेंगे ताद्वारा आपण मैंने मोर एमती भल भल भिडियो नोटिफिकेशन पाइपर आमर इंस्टाग्राम आईडी फेसबुक पेज को निहाती भाव फॉलो करनी से मु बहुत बढ़िया बढ़िया पोस्ट करते आउ मोर कुकिंग चैनल ओडिया बो रोसे को सब्सक्राइब करनी सेठी मु बहुत बढ़िया बढ़िया रेसिपी देते तो आगु को मुझे बहुत भल भल भिडियो नहीं आसबि तो आज बाय बाय।